हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू रसोई हमारी तुम्हारी। आज हम बात करेंगे मूली के पराठों की। मूली के पराठों को बनाने के लिए सबसे पहले एक मूली को हमने यहाँ कद्दूकस करके रखा है। इसमें लगेगा 1 कप गेहूं का आटा, 1/4 कप मक्की का आटा, 1/4 कप बेसन, नमक, लाल मिर्च, जीरा, तेल जो कि आटे में मोयन के लिए और सेकने के लिए, कटी हुई हरी धनिया, हरी मिर्च और अमचूर का पाउडर। सबसे पहले हम इन सब सामग्रियों को मिक्स करेंगे। जैसे कि पहले आटा, बेसन, मक्की का आटा, थोड़ा सा 2 बड़े चम्मच तेल, थोड़ा सा जीरा, सॉल्ट टू टेस्ट, 1/4 चम्मच लाल मिर्च, कटी हुई हरी धनिया, कटी हुई हरी मिर्च और मूली। इन सभी चीज़ों को ठीक तरह से मिक्स करेंगे। पिंच ऑफ अमचूर पाउडर। और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इन सब चीज़ों के अच्छी तरह मिक्स हो जाने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम अपना आटा तैयार करेंगे। इस तरह हमें अपना मिक्सचर तैयार करना है। अब हमारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं। हम इसमें पानी डालकर अपना आटा तैयार करेंगे। इस तरह हमें अपना आटा तैयार करना है। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि मूली नमक के साथ पानी खुद ही बहुत सारा छोड़ती है, तो हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और इस तरह धीरे धीरे मसलते हुए अपना आटा तैयार करना है। तैयार मिक्सचर से हम पराठे तैयार करेंगे। सबसे पहले एक पेड़ा ऐसे तोड़ के इसको हम सूखे आटे से डस्ट करेंगे और बेलेंगे। पराठों को हम गोल ही बनाएंगे, थोड़ा सा मोटा रखें और तैयार करेंगे। आटे से डस्ट किए हुए पेड़े को हम इस तरह बेलेंगे और फिर इसके बीच में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे इस तरह, और फिर इसे हम बीच में से ऐसे करने के बाद इसे फोल्ड करेंगे और यहाँ भी ऑयल लगाएंगे और फिर से इसे फोल्ड करेंगे और फिर गोल शेप ऐसा देकर फिर से इसमें सूखा आटा डस्ट करेंगे। इस तरह बेलते हुए हमें अपना पराठा तैयार करना है। इस तरह हमारा पराठा तैयार है। अब हम इसे गर्म किए हुए तवे पर सेक लें। अपने पराठे को अच्छी तरह से सेकना है दोनों साइड से। जब नीचे की सतह अच्छी तरह पक जाए तो हमें उसे फ्लिप करना है और उस साइड फिर ऑयल लगाना है और दूसरी तरफ भी ठीक तरह से पकाना है। इस तरफ हम तेल लगाएंगे और हल्के हाथ से दबाते जाएंगे। हल्के हाथ से दबाना इसलिए ज़रूरी है ताकि ये चारों तरफ से अच्छी तरह पक जाए। अब हम इसे फ्लिप करेंगे और दूसरे साइड भी इसी तरह तेल लगाएंगे और अच्छी तरह पकाएंगे। इस तरह हमारा पराठा दोनों ओर से अच्छी तरह सिक चुका है और बहुत ही अच्छा कलर ले रहा है। हमारा पराठा दोनों ओर से गोल्डन ब्राउन हो चुका है और ये सर्व करने के लिए तैयार है। तो इस तरह हमारे मूली के पराठे तैयार हैं। इन्हें गर्मा गर्म आलू की सब्जी, टमाटर की चटनी या अचार के साथ सर्व करें। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।